या आप भी अपने वीडियोस में एंगेजिंग साउंड्स इफेक्ट्स लगाना चाहते हो लेकिन आपको पता नहीं आप इन्हें फ्री में डाउनलोड कैसे कर सकते हो, सो दिस वीडियो इज फॉर यू। आपको ऐसी बहुत सारे वेबसाइट मिल जाएंगे जिससे साउंड इफेक्ट्स प्रोवाइड करती है, बट इसमें कुछ पेड होते हैं कुछ फ्री होते हैं, जिससे फ्री होने में अपना चैनल में कॉपीराइट आने का कुछ खतरा रहता है। लेकिन मैं आज इस वीडियो में आपके लिए लाया हूँ देनमोर 100+ साउंड इफेक्ट्स, जिसे आपको एडिट करने में बहुत ही इंटरेस्ट। लेकिन अभी मैं आपको कुछ वायरल साउंड्स का डेमो देता हूँ जिससे आपको एडिट करने में आसानी होगी। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को कर देना एक लाइक, और चैनल बनाया तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अच्छे से टॉपिक के साथ। थैंक यू।